Hello everyone, welcome back. Today's information is all about Amarkantak, how we celebrated anniversary there and what are the places to visit there. Please do watch till the end because we have done a lot of masti here. We also did a short video shooting at different locations and merged them in one song. Please do watch till the end. We are all set to move now. We are first going to Bilaspur and we will have our lunch there with one family and we'll celebrate one birthday there first. From Raipur to Bilaspur, it's about 1 hour 15 minutes or 1 hour 30 minutes. Here we are in the Rasoi restaurant for our lunch. And this is the birthday we celebrated after lunch. This family will join us tomorrow. Today only two families are going. Now it's almost 4:30 in the evening and we are heading to Amarkantak from Bilaspur. Half of the distance we have already covered and we are going by Achanak Marg Road. We have chosen Achanak Marg Tiger Reserve just to do a little bit more masti and this is a real jungle. In the whole jungle area you will get about 6 toll naka type of stoppages where you have to pay a little bit and give you all informations because they care about jungles. बिलासपुर से निकलने में हमें लेट हो गया था और जंगल एरिया था इसलिए थोड़ी रात हो गई हमें. 8 बजे तक हम यहाँ पहुँचे हैं बट रास्ते में हमने बहुत मस्ती की. एक दो चाय के स्टॉपेज भी हमें मिले. सो इट वॉज टू मच फन इन द जंगल. And this is our hotel. We have reached the hotel here. Hotels in Amarkantak are not so of luxury type or resort type. You will get simple hotels here. So much dharmshalas are also available here. This is MP Tourism hotel. Charging 3500 rupees per day per room. पर्दे के पीछे एक बालकनी भी है दैट आई विल शो यू टुमारो. अभी बहुत कीड़े हो जाएंगे इसलिए मैं उसको खोल नहीं सकती. एंड दिस इज़ आवर डाइनिंग एरिया. वी आर हियर फॉर डिनर नाउ. वी आर ऑल वेरी हंग्री. और आज मेन्यू में अक्कू है. ओह सॉरी मैम सर्विंग. हाय मैम मेन्यू में क्या क्या है? कुछ नहीं है. जो जो खाना है खाओ. मेरे को परेशान मत करो. चलो निकलो यहाँ से. So our first day is over and we did lot of masti in Achanak Marg. Now second day starting from breakfast. अंकल हाय कर अभी. हाय अभी. Complete setup of this hotel is just like Grand Hyatt Bali but at a smaller scale, but it's cool. It's very much cool. Now I will show you the balcony which I left last night and here we go. It's really awesome. The weather is too much soothing. You can hear the sweet chirping of birds. Very
वेरी फर्स्ट हम यहाँ नर्मदा माता मंदिर आए हैं। यहाँ पे नर्मदा माता की जो नर्मदा नदी है उसका उद्गम स्थान है, उस पर एक मंदिर बनाया हुआ है। और पीछे जो पुरानी मंदिर है वो तो और भी सुंदर है, दैट आई विल शो यू लेटर। एंड ये छोटा सा इंसिडेंट हो गया यहाँ पे, अर्जुन मस्ती कर रहा है, उसने दिया को देखा नहीं। अच्छा हुआ कि भाभी ने दिया को टाइम पर कैच कर लिया और ये अर्जुन ने उसको मारा एक लात, तो वो गलती से लग गई, इसकी इंटेंशन नहीं थी, बट भाभी ने टाइम पे पकड़ लिया दिया को। एंड दिस इज़ द मंदिर, द नर्मदा माता उद्गम स्थान, एंड यू कैन सी हाउ ब्यूटिफुल इट इज़। वन इंसिडेंट ऑल्सो हैपन्ड हियर, जो बंदर था वो हमारा प्रसाद लेकर के भाग गया। आई विल शो यू, जस्ट सी द रिफ्लेक्शन ऑफ मंदिर, सो ब्यूटिफुल। एंड यही है वो बंदर जिसने हमारा प्रसाद लेकर के भागा है और उसने वन बाय वन थ्रो भी किया है प्रसाद को। आप जरूर देखिए इस मज़ेदार इंसिडेंट को। And now we are inside the temple. You can see how clean and beautiful it is. And यहाँ पे वही वो हाथी है जिसके अंदर से हमें गुजरना होता है। And this is the elephant जिसमें कहा जाता है कि मोटे से मोटे लोग और पतले से पतले लोग enter कर जाते हैं। But definitely I am not going to try because I am too heavy to try. Entering the main temple, but camera is not allowed, so I am closing just now. This is outside the temple, the murti of Narmada Mata. And the waters you are seeing just below the idol, it is the Narmada Nadi, the starting point. This is only the starting point of the Narmada Nadi. Now the fun part, everyone is trying to get through this elephant, but definitely I am not going to try क्योंकि मुझे पता है कि मैं तो फंसूँगी ही। ये मेरा बेटा अर्जुन, ये तो निकल गया आराम से। एंड बट हियर इज़ द ट्विस्ट, दिस इज़ हर्ष एंड ही इज़ ट्राइंग बट कुडंट गेट थ्रू। वो आधे में आकर के फंस गया, लास्ट में उसको आधा में वापस ही जाना पड़ा। सो देयर इज़ अ ट्रिक टू गेट आउट, फर्स्ट अंडरस्टैंड द ट्रिक फ्रॉम द पंडित, देन ट्राई और यू विल गेट स्टक। मुझे छोड़ के ट्राई सबने किया बट कुछ निकल पाए कुछ नहीं निकल पाए, बट हमने मस्ती बहुत की, बहुत हंसी आई हमें। रियली गिव इट अ ट्राई, इट्स टू मच फन। एक और इंसिडेंट में हंसी वाली आपको दिखाती हूँ। वी आर कन्विंसिंग दिया टू गिव द आर्म्स बट शी रैन अवे, जस्ट सी। एंड यू कैन सी द लोकल मार्केट ओवर हियर, इट्स सो कलरफुल। जस्ट बिहाइंड द टेम्पल देयर इज द ओल्ड टेम्पल, पातालेश्वर मंदिर। आई विल शो यू, इट्स सच अ ब्यूटी, रियली इट्स सच अ ब्यूटी। It's now under Archaeological Survey of India and you have to pay the money for the entrance. But here is the twist, you have to pay TM. They are not accepting the direct money. I think यहाँ 20 rupees per person pay करना था, but that is not too much इसकी सुंदरता के आगे। यहाँ पे आप पूरा दिन बिता सकते हैं और मौसम भी बहुत अच्छा था तो गर्मी बिल्कुल नहीं थी, सो इट वाज वेरी सूदिंग टू बी हियर। हियर इज़ अ पॉन्ड और इसमें स्टेयर्स जो बने हैं जैसे पुराने ज़माने में के मंदिरों में है या राजस्थान में आप देख सकते हैं उस टाइप के स्टेयर्स हैं। एंड सी द ग्रीनरी, द शेड्स ऑफ ग्रीन्स ओवर हियर, लाइट डार्क एंड द मीडियम शेड्स, इट्स सो ब्यूटिफुल। अब यहाँ भगवान की मूर्तियाँ तो नहीं है बट यहाँ पे आप बैठ करके अपना टाइम पास करें और मतलब आपको इतना अच्छा फील होगा यहाँ बैठने के बाद। इट वाज रियली, हमें तो आने का मन ही नहीं कर रहा था बट आगे भी घूमना था और हम लोग सिर्फ 3 दिन के लिए यहाँ आए थे, 1 डे तो ट्रैवलिंग में ही चला गया एंड 1 डे फॉर अमरकंटक। सो यू कैन सी द नक्काशी ओवर द बिल्डिंग्स।
और यहाँ पर भी हमने अपनी रील की शूटिंग की, जो शॉर्ट वीडियो अपन बनाने वाले हैं उसमें एक दो स्टेप हमने यहाँ पे भी शूट किया। आप उस वीडियो का वेट करें लास्ट तक। बच्चों ने भी यहाँ बहुत मस्ती की क्योंकि यहाँ पे जो प्लेग्राउंड मिला उन्हें वो अब शहरों में कहाँ मिलता है। एंड वी डिड अ लॉट ऑफ फोटो शूट हियर, यू कैन सी द वाइट मंदिर एंड दिस and this is a pond full of lotus. See the beauty. Now we are going back क्योंकि जो third family है वो भी आ चुकी हैं और हम लोग यहाँ का tour कर चुके हैं। You can see the flowers, so soothing flowers, such a beautiful flowers. Just see the cultivation over here. कितना बड़ा फूल है, यू कैन सी। नाउ वी आर आउट फॉर कपिलधारा वाटरफॉल्स एंड दिस इज द संत कबीर सरोवर, मींस जो नर्मदा नदी उस मंदिर से आ रही है उसका नाम है संत कबीर सरोवर ओवर दैट एरिया। एंड दिस इज नर्मदा नदी, यू कैन सी हाउ ब्यूटिफुल इट इज। नाउ वी हैव रीच्ड कपिलधारा वाटरफॉल्स, let's get inside. The same type of colorful local market is here also, and please wear sport shoes because you have to walk too much. Best thing when we reached Amarkantak was that the weather, the climate was very good, so hame kuch bhi dikkat nahi hui, dhoop ki pareshani nahi hui. Height of Kapildhara Falls is about 100 feet. It's not very wide also, but the scenic beauty is good, very good. You can also go down, there are stairs made, you can go under the waterfalls, but we have children, so we are not going. It's too risky to go. था सुहाना बड़ा मौसम मौसम, मैंने देखा उसे हुआ मैं पागल, बस पल भर में आके बसी है वो मेरे मन में, उसकी कमी है अब जीवन में, वो दूर है मेरी नजरों से क्यों उसे मैं। Let's zoom the camera, just see how many langurs are there. I can't even count. इस मार्केट से मुझे एक चीज़ पसंद आई जो मुझे लेना था, दैट इज़ मॉर्टर एंड पेसल। ये ओखली मुझे लेनी थी और ये बहुत ही हैवी और अच्छी क्वालिटी की है, ओनली इन 250 rupees. सो वी आर आउट फ्रॉम कपिलधारा फॉर लंच। हियर वी गॉट अ रेस्टोरेंट आतिथ्यम, लेट्स सी हाउ इज़ द लंच हियर। So the lunch was good, simple, sober Indian lunch. Now we are out for Jain Mandir, which is a newly built mandir and it is under construction since 2006, I think. This is Sarvodaya Jain Mandir, which is still under construction, and I am attaching one video in which all specifications and informations about this mandir is given. Yeah.
After Sarvodaya Jain Mandir, we decided to go Dudhara Waterfalls, but on the way we got a very beautiful place. I think this is a selfie point or sunset point like that, but its view is like just a real hill station. The weather is not cold here. These are the clouds over the mountains and not the fog. Weather is very pleasant and you can do a lot of photo shoot over here, just jaise ki humne kiya. झुक गया आसमां, मिल गए दो जहां, हर तरफ है मिलन का समां, डोलियां है सजी खुशबुएं हर कहीं, पढ़ने आया खुदा. अब इस पॉइंट से तो हम निकले दूधधारा वाटरफॉल्स के लिए, बट हुआ यूं कि हम रास्ता भटक गए. दूधधारा वाटरफॉल्स कपिलधारा के ही आसपास है, बट हमें पता नहीं था, जीपीएस में भी शायद गलत शो किया. जब हम इस ग्रासलैंड्स में पहुंचे तब हमें लगा कि वी हैव एंटर्ड सम विलेज एरिया एंड दिस इज़ नॉट द वे टू दूधधारा वाटरफॉल्स. बट रास्ते में भी इतनी खूबसूरत जगह हमें मिली, हमने वहाँ पे भी बहुत मस्ती की, थोड़े से रील्स शूट किए, शॉर्ट वीडियो शूट किए. आप देख सकते हैं प्लेस कितनी खूबसूरत है. एंड वी गॉट सो लकी दैट ये जो रास्ते में पत्ते गिरे थे वो हमें सिर्फ एक ही स्पॉट पे मिले, पूरे रोड पे कहीं नहीं थे. और बाई लक हमने वहाँ पे गाड़ी यहाँ रोकी और आप देख सकते हैं हमने कितनी मस्ती की. I am adding the short videos and reels over here. Please do watch. बहुत प्यारे शूट्स हुए थे यहाँ पे, प्लीज आप जरूर देखें. I'm just adding it. Here we are. ये देखो. In Amarkantak or in Ooty. कैसे बताए क्यों तुझको चाहे यारा बता ना पाए. बातें दिलों की देखो जो बाकी आंखें तुझे समझाए. बुलावे तुझे यारे आज मेरी गलियां, बसाऊं तेरे संग मैं अलग दुनिया. ना आए कभी दोनों में जरा भी फासले, बस एक तू हो एक मैं हूँ और कोई ना. है मेरा सब कुछ तेरा तू समझ ले, तू चाहे मेरे हक की जमीन रख ले. तेरा मेरा मिलना दस्तूर है, तेरे होने से मुझ में नूर है. मैं हूँ सोना सा एक आसमां महताब तू, ओ करम खुदाया है. तुझे मैंने जो पाया है, तुझ पे मर के ही तो मुझे जीना आया है. ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा. And now it's night and we are back in our hotel. The day was well spent. आप देख सकते हैं अब हमारी एनिवर्सरी मनाने की तैयारी हो रही है. I will show you the BTS behind the scenes. So it was all pre-planned कि हम लोग कार को ही डेकोरेट करेंगे and इसलिए मैं सारा सामान लेकर के आई थी डेकोरेशन का. And you can see how beautifully Harsh and Juhi has decorated this car. पहले तो हमने सोचा था कहीं बाहर किसी जंगल में करेंगे, बट ड्यू टू बारिश हमें फिर होटल के कैंपस में ही करना पड़ा. सो एंजॉय द डेकोरेशंस, हाउ ब्यूटीफुली इट इज़ डन. सो हियर वी आर गोइंग टू कट द केक. हल्की हल्की बारिश हो रही है और कल हम अमरकंटक में एक दो पॉइंट शायद और घूमेंगे, फिर वापस रायपुर को निकल जाएंगे. Arjun re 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 re
सो वी हैड अ लॉट ऑफ फन इन अमरकंटक. कल हम श्री यंत्र मंदिर घूमते हुए वापस फिर रायपुर निकल जाएंगे. फाइनल मेन रील देखने के लिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखें, मैं लास्ट में उसको डालूंगी. दीदी का हैप्पी बर्थडे. सो सेकेंड डे एंड नाइट वेल स्पेंट. अब ये थर्ड डे है. वी आर हियर एट श्री यंत्र मंदिर. आप देख सकते हैं ये भी बहुत ब्यूटीफुल मंदिर है. नाउ आई विल शो यू द फाइनल रील. उसके पहले आप थोड़ा सा जान लें उस रील के बारे में. उसकी शूटिंग में हमने जितनी भी प्लेसेस घूमी है हर जगह एक एक लाइन को शूट की है. तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, मैं उसको ज़रूर डालने वाली हूँ. एंड इट इज़ टू मच फन. और यहाँ पर भी देखिए उस रील की प्लानिंग ही चल रही है कि कौन सा स्टेप कहाँ डालना है. हर्षन जूही इज़ द मेन डायरेक्टर ऑफ दैट. दुनिया बुला के तुमसे मिला हूँ वो नहीं बना. तुमसे नहीं बना, बना तुमसे मिला हूँ आपके साथ बना. क्या तो नीति के साथ बना दुनिया बुला के. वो नाचना तो है ही अंकल लास्ट में. वो बताएगी. पहले कुछ क्लिप्स देखते बिहाइंड द सीन्स फिर देखते फाइनल रील. जो तेरा घुमाइए चेहरा मच गया. बहुत सुंदर बहुत सुंदर. चल स्टार्ट. रंग दे तुम हो. नाउ द फाइनल वीडियो. वेट एंड वॉच. होप आपको पसंद आएगी. से निकल के छांव से फिसल के हम मिले जहां पर लम्हा थम गया. आसमां पिघल के शीशे में ढल के जम गया. निकली है दिल से ये दुआ. रंग दे तुम है गेरुआ. सो हमारी अमरकंटक की मस्ती ओवर हो गई है. एंड वी आर हियर इन बिलासपुर फॉर द लंच. दिस इज द डायमंड होटल एंड द इंटीरियर इज सो ब्यूटीफुल. आई विल शो यू. एक फैमिली जो हमारे साथ थी वो बिलासपुर की ही थी तो वो वहीं स्टे कर लिए. बट हम आगे रायपुर अभी जा रहे हैं. इसमें हमें एक सवा घंटा और लगेगा. अब हम अचानक मार के रोड से नहीं गए. वी टुक द अनूपपुर रोड क्योंकि जंगल में मस्ती तो हमने पहले ही कर ली थी. होप आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा. तो प्लीज़ डू लाइक शेयर कॉमेंट. कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो में क्या क्या चेंजेस चाहिए या फिर और भी इसको कैसे बेटर बना सकते हैं. सो फाइनली साइनिंग ऑफ. वेटिंग फॉर योर कमेंट्स. थैंक यू सो मच वंस अगेन.